बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आपके साथ खांसी ख़त्म करने का नहायत ही आसान टोटका शेयर करने जा रही हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम अपने नए व्यूअर्स से कहूँगी कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। जी, तो करते हैं आज की वीडियो शुरू। जी, तो हमने ये 3 अदद लौंग लिए और लौंग जो है वो आप लेके उसको अच्छे तरीके से किसी तवे के ऊपर गर्म कर लें या फिर आप किसी भी बर्तन में उनको अच्छे तरीके से जला लें ताकि वो अच्छी तरह जल जाएं। तो जब वो जल जाएंगे तो आप उनका पाउडर बना लें, जैसा कि ये मैंने बनाया हुआ है। तो बारीक सा उनको आप किसी भी स्पून के साथ उनको अच्छे से कूट लें ऊपर से और वो पाउडर बन जाएगा। और पाउडर जो है वो इस सूरत में आपको तैयार मिलेगा। तो अब मैं ये देखें, आपको शहद का बताने लगी हूँ। ये शहद लेनी है इसमें, तो शहद के हम 3 स्पून लेंगे। हाँ जी, तो और इस चीज़ का बहुत खास ख्याल रखना है कि शहद बिल्कुल खालिस हो। अगर खालिस नहीं होगी तो इसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा आपको। तो ये देखें, हमने शहद डाली। ये शहद डालने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि फिर हमने लौंग इसमें कैसे मिक्स करने हैं। ये हमारे 3 स्पून हो चुके हैं शहद के। तो जी, ये देखें, तो शहद तो वैसे भी पता है आपको खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है। वैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, बगैर किसी चीज़ के मिक्स किए बगैर भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे इसमें लौंग मिक्स करने हैं। तो ये देखें, पिसा हुआ पाउडर पड़ा हुआ है, मैं इसमें ऐड करती हूँ। ये देखें, अब मैंने इसमें ऐड किया। अब मैं इसको अच्छे तरीके से हिला रही हूँ। ये देखें, इस तरह वो मिक्स होकर इस तरह का मिक्सचर बन जाएगा। मिक्सचर को आप रात को सोने से पहले 1 चम्मच आप इस्तेमाल करें और 2 से 3 दिन में आपको इसका वाज़ेह फ़र्क जो है वो दिखाई देगा इंशाल्लाह। ये आप बच्चों को भी दे सकते हैं और ये बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह मैं नई वीडियो के साथ आपको मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़।